भाई लोग स्किप मत करना प्लीज, स्किप मत करना फ्रेंड्स। मैं कितने दिन से वीडियो डाल रहा हूँ पर मुश्किल से 3-4 व्यूज ही आ पाता है। इतना खराब वीडियो डालते हैं क्या फ्रेंड्स? प्लीज भाई सपोर्ट कर दिया करो। एक सब्सक्राइब और लाइक से आपका कुछ नहीं होने वाला, प्लीज कर देना भाई। हम जैसे छोटे यूट्यूबर को सपोर्ट करो। कुछ लोगों ने तो मुझे इसलिए सब्सक्राइब नहीं किया ताकि उनके एक सब्सक्राइब करने से मैं कहीं बड़ा यूट्यूबर ना बन जाऊँ। क्या बताऊं?